बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको मेरे चैनल लर्न एम्ब्रॉयडरी डिज़ाइन में खुशामदीद। प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ये आज की इस वीडियो में मैं आपको एक रेडीमेड एक ड्रेस दिखाने लगा हूँ। ये देखें, ये फॉर सेल है, मेरे पास सेल होने के लिए आया है। दुपट्टे में फुल ये स्प्रे हुआ है और साथ में ये जरदोजी का काम बना हुआ है। ये देखें, ये फुल शर्ट है, इसी तरह बनी हुई, बड़े मुनासिब प्राइस में है अगर वो ख़रीदना चाहें। उसके बाद ये हमारे पास एक हम काम बना रहे हैं रेशम का। ये देखिए एंकर का काम बना रहे हैं सारा, हम फुल ओवरऑल बना हुआ है घेरा। साथ में ये गलियों वाला डिज़ाइन है, ये छोटा सा गला बना हुआ है, ये है इसकी बैक साइड। उसके बाद ये हम स्लीव्स बना रहे हैं। ये देखें, ये स्लीव्स बन रही हैं, ये वाली, ये काम है ये गला है इसका गला मैं आपको मुकम्मल खोल के दिखाता हूँ। ये इसका बना हुआ है गला, ये देखें, ये इसकी पिक्चर मुकम्मल खुल गई। ये देखें, ये गला बना, बड़ा खूबसूरत काम है, फुल स्टोन्स का और सीक्वेंस का काम है। इसकी चमक देखें आप, कैसी ज़बरदस्त लग रही है। ये बाजू बन रहे हैं। इसके बाद मैं ये बना रहा हूँ आज ये क्रिस्टल काम। अभी मैंने एक बाजू शुरू किए हैं, इस बाजू में मैं ये सीक्वेंस इस्तेमाल कर रहा हूँ, कटदाना वगैरह, क्रिस्टल्स वगैरह। ये देखें, ये भी बड़ा खूबसूरत शाइनिंग वाला काम है, बीच में से कट है। आजकल ये स्टाइल बड़ा आम हो गया। ये मैं बना रहा हूँ शमूज सिल्क के ऊपर। तो प्लीज़ ये अपनी इस तरह नई डिज़ाइनिंग के साथ वीडियोस में लाता रहूँगा इंशाल्लाह। प्लीज़ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।